बच्चों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका मेरे चैनल किड्स लर्निंग में। आज हम साउंड ऑफ ई लिखना और पढ़ना सीखेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। NET नेट, GET जेट, WET वेट, HE हैन, PEN पेन, TEN टेन, BED बेड, RED रेड, LEG लेग, BEG बैग, LED लेड, BEN बैन। एक बार रिवाइज करते हैं। NET नेट, JET जेट, WET वेट, HEN हैन, PEN पेन, TEN टेन, BED बेड, RED रेड, LEG लेग, BEG बैग, LED लेड, BEN बैन। ठीक है बच्चों, यस दीदी। तो इसके आगे का हम अगली वीडियो में करेंगे। थैंक यू।